एक जंगल में एक छोटा सा हिरण रहता था। हर सुबह वह नदी के किनारे खड़ा होकर आकाश की ओर देखता और ही मन भगवान को याद करता। एक दिन जंगल में आग लग गई। डर से कांपता हुआ हिरण भागने लगा, लेकिन उसका पैर एक झाड़ी में फंस गया। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। उसने कोई मंत्र नहीं पढ़ा, बस दिल से बोला, हे भगवान, मुझे बचा लो। तभी तेज हवा चली, झाड़ी का रास्ता खुल गया और हिरण सुरक्षित बाहर निकल आया। हिरण ने पीछे मुड़कर आकाश की ओर देखा, मानो भगवान मुस्कुरा रहे हों। सीख: भगवान शब्द नहीं, दिल की पुकार सुनते हैं, चाहे वह इंसान की हो या जानवर की।